दोस्तों आज एक हम ब्लूटूथ स्पीकर का रिपेयरिंग करने वाले हैं। इसमें ऐसा प्रॉब्लम है जो आप भी देखकर हैरान रह जाइएगा कि शायद इस प्रकार की भी प्रॉब्लम इसमें आती है। तो यहाँ पे देखिएगा ये ऑन कर रहे हैं तो बिल्कुल ऑन हो जा रही है, ऑन होने में कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है। देख सकते हो यहाँ से ऑन हो गई, इसका लाइट भी जल रही है। आगे वाला इसका जो डीजे लाइट दिया हुआ है ब्लिंकिंग लाइट, ये भी जल रही है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इस स्पीकर में साउंड नहीं आ रही है। ये स्पीकर भी ठीक है, इसका आईसी भी हम जहां तक चेक किए वहां तक भी आईसी भी ठीक है। और इसमें का चार्जिंग जैक यहाँ पे टूटकर अंदर चल गया है। तो इसमें दो प्रॉब्लम है, एक तो चार्जिंग जैक टूटकर अंदर चल गया है और इस स्पीकर में साउंड भी नहीं है। लेकिन इसमें छोटा सा प्रॉब्लम है, माइनर प्रॉब्लम है, जिससे कोई भी ध्यान नहीं देता है। आप भी इस तरह का स्पीकर आएगा ना तो आप भी ध्यान नहीं दीजिएगा कि इस स्पीकर में इस तरह का भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। खोलकर आपको एक एक पॉइंट हम बताएंगे। तो इसको यहाँ से पहले से स्क्रू इसको हम खोल कर रखे हुए। तो देखिएगा ये स्पीकर है, स्पीकर में से भी कोई भी वायर टूटा हुआ आपको नजर नहीं आएगा। यहाँ पे देखिएगा इसका स्पीकर का दोनों वायर जोड़ा हुआ है और ये बोर्ड के साथ भी यहाँ पे कनेक्ट, कोई भी वायर इसमें का टूटा हुआ नहीं है। इस स्पीकर को भी हमने मल्टीमीटर से भी चेक करके देख, तो देखिएगा मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पर रख लिए और उसके बाद इसके दोनों पॉइंट पे स्पीकर की पॉइंट सटा रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कि बीप की आवाज आ रही है और कंटिन्यूटी भी मिल रही है। इसका स्पीकर भी 100% ठीक है और इसका आईसी कहीं से भी जला हुआ नजर नहीं आ रहा है, ना कोई प्रिंट हमको डैमेज नजर आ रहा है, ना कोई वायर टूटा हुआ नजर आ रहा है। फिर भी इसमें से कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। यहाँ पे देखिएगा इसको ऑन भी कर दिए, फिर भी इसमें का कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। यहाँ पे देखिएगा बंद कर दिए, दोबारा हम ऑन करके आपको यहाँ पे दिखा दे। आप देखिएगा स्पीकर थोड़ा सा भी साउंड नहीं दे रहा है। यहाँ से ऑन कर दिए, इसमें का लाइट जल गया। अब यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा भी इसमें का साउंड नहीं आया। तो ये क्या प्रॉब्लम है जो इसमें साउंड भी एक बैग बंद हो गया और इसमें का चार्जिंग जैक भी टूटकर अंदर चला गया है। देखिएगा इसमें का जो चार्जिंग प्रिंट है ना, बोर्ड से ही उखड़ गया है। इसमें कोई भी चार्जिंग प्रिंट नहीं बचा हुआ है, कोई भी इस जगह का प्रिंट ठीक नहीं है। तो इसमें चार्जिंग जैक कैसे लगाना है और इसमें का साउंड गायब है, तो साउंड कहाँ से गायब हो गया है? जब इसका पिन टूटा ना उसी टाइम में इसका साउंड भी बंद हो गया। तो अगर इस तरह का प्रॉब्लम है तो कैसे ठीक कर सकते हो? तो यहाँ पे देखिएगा जब चार्जिंग जैक यहाँ पे लगती है ना तो यहाँ पे एक प्रिंट रहती है। यहाँ पे देखिएगा ये दो पॉइंट रहती है, तो यहाँ से प्रिंट लेकर यहाँ तक रहती है। तो इस जगह पर जब प्रिंट रहता है ना तो यहाँ से यहाँ तक अर्थिंग का पॉइंट डायरेक्ट ऑडियो आईसी के पास आती है। ऑडियो आईसी के पास प्लस का कंटिन्यूटी तो मिल रहा है, लेकिन जो माइनस का कंटिन्यूटी है नहीं मिल रहा है। इस प्रकार का जब चार्जिंग जैक आप लगाइएगा तो इस दोनों पॉइंट पर ये टच होगा। तो ये चार्जिंग जैक से यहाँ पे देखिएगा इस तरह जब चार्जिंग जैक यहाँ पे लगा दीजिएगा तो यहाँ से माइनस का सप्लाई देकर यहाँ से माइनस की सप्लाई यहाँ तक आएगा और ऑडियो आईसी के पास आएगा। तो इसमें सबसे पहले आप चार्जिंग जैक लगाने की कोशिश कीजिएगा। अगर इसका प्रिंट उखड़ गया है तो इस दोनों को आप शॉर्ट कीजिएगा, तभी इसमें का साउंड आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। हम आपको नजदीकी से दिखाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे देखिएगा ये दोनों जो पॉइंट है, अगर अलग कहीं पर भी चार्जिंग जैक आप सेट करते हो तो चार्ज होगा, लेकिन फिर भी साउंड नहीं आएगा जब तक इस दोनों पॉइंट को आप शॉर्ट नहीं कर देते। जब ये दोनों पॉइंट को आप शॉर्ट कर दीजिएगा तो इसमें 100% साउंड आने लगेगा। अभी देख सकते हो ये इसमें का ब्लूटूथ मोबाइल से कनेक्ट भी हो जा रहा है, लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। हम सब कुछ चेक कर लिए हैं। तो यहाँ पे देखिएगा इसको ऑन यहाँ पे कर दिए, फिर भी कोई साउंड यहाँ पे नहीं आ रही है। दोबारा इसको हम चालू बंद करके भी दिखा दे तो यहाँ पे देख सकते हो चालू बंद करके भी दिखा दिए, कोई भी साउंड स्पीकर में नहीं आ रही है। तो यहाँ पे चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम चार्जिंग जैक लगाएंगे। तो इस तरह डायरेक्ट चार्जिंग जैक लगाएंगे ना तो इसका देखिएगा यहाँ पे जो इसका प्रिंट है ना, प्रिंट पूरी तरह टूट चुकी है। शायद आपको यहाँ पे क्लियर दिख रहा होगा। अब देख सकते हो इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रही है। तो पहले इसमें जो चार्जिंग जैक है ना, चार्जिंग जैक पर हम यहाँ पे प्लस पे जंपर लगाएंगे और माइनस वाला को बॉडी के साथ में शॉर्ट कर देंगे और उस चार्जिंग जैक को इसमें लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे हमने प्लस वाला पॉइंट को यहाँ पे एक जंपर लेकर लगा दिया और माइनस वाला जो पॉइंट है ना बॉडी के साथ में यहाँ पे शॉर्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ पे चार्जिंग जैक को पहले हम लगा लेते हैं, उसके बाद हम इसको ऑन करके भी आपको दिखाएंगे। पहले इसको हम बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद में इस दोनों पॉइंट को हम सोल्डिंग पहले कर लेते हैं। तो इस दोनों पॉइंट को देखिएगा यहाँ पे सोल्डिंग कर दिए। अब इतना ही से तो ये मजबूत हो जाएगा थोड़ा बहुत, और इसको हम चिपका देंगे। तो बॉडी के साथ में हम जो माइनस का पॉइंट को शॉर्ट किए हैं तो माइनस तो यहाँ पे चार्जिंग के लिए मिल जाएगा, लेकिन जो प्लस का है ना, प्लस के कहाँ पे मिलेगा? तो यहाँ पे हम देखिएगा इसका जो चार्जिंग आईसी होती है
बहुत बोर्ड में ऐसे चार्जिंग आईसी देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा तो ये छोटा वाला जो है ना चार्जिंग आईसी है। इसके देखिएगा जो ये 1 नंबर वाला पिन है ना, इसके प्लस वाला पॉइंट है। तो ये जो जम्पर हम चार्जिंग पिन से निकाले हैं ना, इसको यहाँ पे लाकर जब सोल्डरिंग कर दीजिएगा ना, तो ये 100% चार्ज भी होने लगेगा। तो यहाँ पे चलिए हम इसको जम्पर यहाँ पे लगा देते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा इस पॉइंट पे हमने चार्जिंग जम्पर लगा दिए इस आईसी के 1 नंबर पिन पे। तो इस तरह आप भी लगा दीजिएगा तो ये चार्ज होने लगेगा। अब चलिए सबसे पहले इसको हम चार्ज करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे मोबाइल वाला चार्जिंग पिन लेंगे और इसमें लगाएंगे तो देखिएगा यहाँ पे तो ये 100% चार्ज ये होने लगी, कोई भी दिक्कत नहीं हुआ। लेकिन ये उतना मजबूत पिन नहीं हुआ, इसको और साटना होगा, इसमें केमिकल डालकर इसको चिपकाना होगा, क्योंकि इसमें जगह नहीं है और प्रिंट भी टूटा हुआ है। तो इससे तो यहाँ पे देखिएगा जो माइनस का पॉइंट है इसको तो मिल गए। अब इसको चालू करेंगे तो ये साउंड देने लगेगा। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, हम यहाँ पे चलिए चालू करके आपके सामने हम यहाँ पे दिखा रहे हैं। तो जैसे यहाँ पे इसको चालू करेंगे ना, देखिएगा इसका लाइट यहाँ पे जलने लगेगी। Welcome to MTL Music World. तो अभी आपने सुना कि यहाँ पे इस साउंड दे रहा है और ये ऑन भी हो गया। अब मोबाइल के साथ इसको कनेक्ट करके बजाएंगे तो बिल्कुल 100% बजेगा। तो चलिए अब मोबाइल के साथ में यहाँ पे कनेक्ट कर लें। ब्लूटूथ को चालू कर दिए, ये सर्चिंग यहाँ पे कर रहा है। Welcome to MTL Music Bluetooth now. तो इस ब्लूटूथ स्पीकर को मोबाइल से कनेक्ट कर दिए। अब चलिए यहाँ से कोई म्यूजिक हम बजाकर सुनते हैं। तो आपने देखा कि यहाँ पे 100% इसमें अब साउंड आने लगी, कोई भी दिक्कत नहीं हुआ। जब इसका चार्जिंग जैक टूट जाए और पूरी प्रिंट के साथ उखड़ जाए तो साथ साथ में इसका साउंड भी गायब हो जाती है। इतना ध्यान जरूर रखिएगा अगर इस प्रकार का ब्लूटूथ स्पीकर आपके पास आती है तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।